क्या सच में ये गैजेट कुछ भी बना सकता है? दोस्तों, इस गैजेट को जो बनाने को बोला जा रहा था वो ये बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना दे रहा था। ये देखने के बाद ये लड़का इस गैजेट को घर मंगा लेता है, क्योंकि ये आर्ट बनाने में थोड़ा वीक था और इस कारण इसे डेली टीचर से डांट खानी पड़ती थी। इसने जल्दी जल्दी से इस गैजेट को अनबॉक्स किया और इसका सेटअप करने लगा। सबसे पहले इसने पेंसिल को गैजेट में लगा दिया और छाता बनाने का कमांड दे दिया। अब क्या रियली में ये गैजेट छाता बना पाएगा? उसे देखने से पहले दोस्तों, मुश्किल घड़ी पर महीनों की बनी वो गर्लफ्रेंड नहीं, बल्कि पलकों पर बैठाने वाले अपने माँ बाप काम आते हैं। तो उन्हीं के लिए आज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और गर्लफ्रेंड की तरफदारी करने वाले वीडियो को कृपया यही छोड़, साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखना मत भूलना। फिर दोस्तों, रियली में ये गैजेट अद्भुत तरीके से छाता बना देता है।